अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दो और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस कर दो। सो मैं जब जब वीडियो अपलोड करूंगा आपको ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा। हाय फ्रेंड्स, मैं अरुण। आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ये मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिज़ायर है। इसमें क्या मुझे हेड गैस्केट इसका रिमूव करना है। इसके लिए क्या क्या प्रोसीजर होने वाला है स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसको मैं कैसा डायग्नोस करने वाला हूँ, मेन इसका जो टाइमिंग होता है, टाइमिंग और हेड कैसा फिटिंग, इसका जो ऑयल कूलर हो गया वो सब कैसा फंक्शन होता है उसका सर डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आपको बता मैंने इसका हेयर गैस्केट रिप्लेस करना है। आप देख सकते हैं इसका सिलेंडर ब्लॉक है। ब्लॉक का फेसिंग में मुझे क्या पॉलिश करके लेना है। पॉलिश में एक सैंड पेपर से पॉलिश करना है, क्योंकि आप देख सकते हैं ये गैस्केट में जो रिंग रहता है वो रिंग पूरा चिपका हुआ है इसमें। इसको मुझे क्लीन करने का है। एकदम पॉलिश करके लेना पड़ेगा, क्योंकि जब नया हेयर गैस्केट बिठाते हैं तो इसका सीट एकदम परफेक्ट होना मांगता है। आप देख सकते हैं पूरा पेपर से मैंने सैंड पेपर से पॉलिश कर दिया है। और सेकंड थिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे होल दिया हुआ है, आप देखो ये। ये होल को भी क्लीन करके लेना होता है, क्योंकि होल है जो वाटर का सर्कुलेशन के लिए, मीन्स कूलन का सर्कुलेशन के लिए ये होल्स दिए हुए हर पिस्टन में। देखो इधर भी है, ऐसा यहाँ पे भी है और ये बाजू से भी है। यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, मतलब क्योंकि कूलेंट इसमें से सर्कुलेशन होता है और जो पिस्टन है पिस्टन का टेम्परेचर मेंटेन करता है। सब क्लीन कर दिया मैं। मेरा नेक्स्ट स्टेप रहेगा अब इसमें हेयर गैस्केट फिट करना। आप देख सकते हैं इसका इंजन हेड है। ये भी मैंने लेथ पे जाके इसका जो वॉल है वॉल का सब काम करके लिया है। और हेड को फेसिंग भी करके ले लिया है, क्योंकि मालूम ही है जब हेयर गैस्केट के लिए खुलता है तो ये सब करना होता ही है। मेरा नेक्स्ट स्टेप है इसके जो मैनीफोल्ड है, मैनीफोल्ड लगाना है। जो इसका एग्जॉस्ट, यहाँ पे इसका इंटेक मैनीफोल्ड लगता है, इंटेक मैनीफोल्ड लगाऊंगा। और इसके यहाँ पे एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड लगता है, वो सब लगा के ले लूँगा मैं। आप देख सकते हैं पूरा इंजन हेड मैंने असेंबली करके ले लिया है। ये इसका एग्जॉस्ट का मैनीफोल्ड है, ये इसका इंजन हेड है और इसका ये एल्बो है, मतलब पानी इसमें से सर्कुलेट होता है। ये रेडिएटर के अपर टैंक से जुड़ा हुआ है। और ये इसका मैनीफोल्ड है, ये देखो ये इंटेक मैनीफोल्ड है। आप देख सकते हैं इसका एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड है ये। आपको तो मालूम होगा एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड से जो फ्यूल जो बर्न होता है, फ्यूल और एयर, वो बाहर निकलता है। आप देख सकते हैं ये जो लास्ट वाला पोर्ट है ना, ये पोर्ट से जो इसका बर्न फ्यूल है उसका ईजर बॉडी में जाता है। आप देख सकते हैं इसका ईजर बॉडी है तो उसमें जाता है। और जब ईजर बॉडी में आता है तो इसका सोलोनॉइड लगा हुआ है जो ईसीएम के थ्रू एक्टिवेट होता है। मतलब इंजन 2500 के ऊपर जाएगा और इंजन के ऊपर लोड आएगा, रनिंग के टाइम में एक्टिवेट होगा जब इंजन रन होता है तभी। इसके थ्रू ये पाइप दिया हुआ है, पाइप के थ्रू फिर से इंटेक मैनीफोल्ड में जाएगा। तो ऐसा सिस्टम होता है। इसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए पाइप दिए हुए सब। इसके अंदर कूलेंट जाता है, ये पाइप में भी, ये पाइप में भी, क्योंकि ईजर बहुत हीट होता है, उसका हीटिंग लेवल बहुत ज़्यादा है, तो इसके लिए इसको मेंटेन करने के लिए कूलेंट है। आप देख सकते हैं मैंने हेयर गैस्केट लाया हुआ है, सिलेंडर का हेयर गैस्केट, ये देखो। अभी मैं इस पर, आपको मालूम है हेयर गैस्केट हमेशा रिप्लेस करना होता है जब हेयर खुलता है। मैं नया डालने वाला हूँ। आप देख सकते हैं ये एयर गैस्केट ऐसा इजीली फिट हो जाता है, ये देखो। और इस पे आप देख सकते हैं इसमें टॉप लिखा हुआ रहता है, टॉप पोजीशन में डालना होता है। इसमें भी 2-3 टाइप के आते हैं। आप देख सकते हैं इसमें एक होल दिया हुआ है। कोई मॉडल में जो होल है ये 2 रहता है या फिर 3 रहता है, मेरे इसमें एक ही है। मैं यही टाइप का डालूंगा जो इसमें पहले निकला था।
आपको बताया मैंने, ये सब जो होल्स है ये छोटे छोटे, वो सिलेंडर लाइनर के बाजू में, ये सब इसके पानी के लाइन से, और इसका ऑयल का लाइन है, ये लाइन है आप देख सकते हैं, ये वाला लाइन इसका ऑयल का है। तो एकदम परफेक्टली बैठ गया है। तो अभी मेरा नेक्स्ट स्टेप है, इसका जो सिलेंडर हेड है इसके ऊपर बिठा देना है। आप देख सकते हैं मैंने हेयर गैस्केट लगा दिया, और हेयर गैस्केट के ऊपर थोड़ा ऑयल भी लगा दिया है, तो ये सीलेंट अच्छे से होने के लिए। आप देख सकते हैं चारों पिस्टन एकदम एक सेम लेवल में, क्योंकि इसका जो टाइमिंग है, टाइमिंग में नॉर्मली क्या होता है, पहला और चौथा पिस्टन टॉप पे आता है, बट ये जो इंजन है इसमें क्वाड्राजेट इंजन में चारों पिस्टन सेम लेवल में होता है। तो मैंने इसके पहले क्या किया है, जो उसका टाइमिंग है, टाइमिंग लॉक करके लिया। मीन्स फ्लाई व्हील की इधर लॉक होता है, आपको मालूम ही होगा, बता दो आपको। आप देख सकते हैं टाइमिंग मैंने लॉक किया हुआ है। ये देखो, ये फ्लाई व्हील में स्लॉट है, स्लॉट में जाके लॉक हो जाएगा। जब तक इंजन का पुली टाइट नहीं होगा और चेन जब तक नहीं बिठाएगा, तब तक ये टाइमिंग को ऐसे ही लॉक पोजीशन में रखना चाहिए, वरना अगर निकाल दी उसके बाद चेन डाले तो चांसेस है टाइमिंग जंप होने का। सो जब तक पूरा प्रोसीजर कंप्लीट नहीं होता है, लॉक को ऐसे ही रहना देने का इधर। आप देख सकते हैं इसका हेयर का बोल्ट है, एक स्पेशल टूल लगता है। ये देखो, एक टाइप का स्पाइनल सेट है, ये M12 बोल के M12 सीरीज का पाना लगता है। ये देखो, देखो ऐसा पाना लगता है इसमें, क्योंकि इसका ये हेयर के बोल्ट है। ये देखो, इसमें ऐसा स्पेशल टूल लगता है। तो अब मेरे को क्या करना होगा, जो इसका हेयर के बोल्ट है डायगोनली टाइट करना होगा। मतलब पहला ये ऐसा, मतलब एक्स शेप होता है ना, एक्स शेप जैसा टाइट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं मैंने इसके रॉकर आर्म भी लगा दिए। आपको मालूम ही होगा, ये जो है ये इसका बुलेट वॉल है, या टैपेड बॉटल भी बोलते हैं इसको, बुलेट वॉल भी बोलते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, ये जो बुलेट रहता है वो हाथ से प्रेस नहीं होना मांगता है। अगर कोई भी हाथ से प्रेस होता है तो उसको रिप्लेस करना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल इससे टैपेड सेटिंग होता है, मतलब वॉल का एडजस्टमेंट है ये टैपेड बॉटल ही करता है। तो इसके लिए, और मेरा जो लगे हुए 16 के 16 परफेक्ट है, मीन्स हार्ड है। हार्ड मीन्स हाथ से दबना नहीं चाहिए, जब कैम का लोड आएगा उस पर तभी दबना चाहिए। तो ये चेक करना चाहिए जब हम एयर फिट करते हैं। सो मेरा सब परफेक्ट है, ये देखो। सो ये लगा दिया वो सब में, और इसके हेयर के भी बोल्ट सब टाइट करके ले लिया। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका टैपेड कवर है, और इसके टैपेड कवर पे 2 कैमशाफ्ट दिया हुआ है। ये देखो, ये इसका एग्जॉस्ट का कैम है, ये इसका इंटेक का कैम है। तो आपको मालूम ही होगा हर कैमशाफ्ट की तरह ये कैमशाफ्ट में भी टाइमिंग है। तो आप देख सकते हैं कट दिया हुआ है, एक कट पे इसका टाइमिंग आता है। सो कट अपने को कहाँ से दिखने वाला मैं बताता हूँ। ये देखो, देखो एक कट दिया हुआ है। सो ये क्या, इधर एक 8 नंबर का एलेंकी लगता है, ये 8 नंबर का स्क्रू इधर लगता है। सो ये खोलने के बाद यहाँ से एक स्पेशल टूल जाता है जो टाइमिंग लॉक कर देता है। बीच में ये कैम का टाइमिंग है, परफेक्ट हो गया। सेम इसका इन एग्जॉस्ट कैम के लिए भी दिया हुआ है। देखो, एग्जॉस्ट कैम के लिए भी दिया हुआ है सेम टाइमिंग। सो जब हम फिट करते हैं दोनों कैम को लॉक करके लेना पड़ता है। ये देखो, इसका टाइमिंग दिया हुआ है यहाँ पे, ऐसा लॉक हो जाता है। ये स्पेशल टूल है जो मैं यहाँ से डाल के इसको लॉक कर दूंगा। ये देखो, तो जब हमको हेयर फिट करना है तो ध्यान देना होता है, दोनों जगह ये स्पेशल टूल डाल के लॉक करना है। देखो यहाँ पे तो मैं लॉक कर दिया हूँ। सो अभी मेरे को यहाँ पे भी एक स्पेशल टूल से लॉक करना है। ये देखो फ्रेंड्स, तो वो चीज़ बहुत नेसेसरी होता है जब हम इसका टाइमिंग मिलाते हैं। तो याद रखने का, ये कैम भी लॉक करना होता है, ये कैम भी लॉक करना होता है। तो दोनों मैंने लॉक कर दिया है। तो अभी मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या है, इसका जो कवर है टैपेड कवर इंजन हेयर के ऊपर फिट कर देना है। तो देखो यहाँ पे भी लॉक किया हूँ।
और यहाँ पे भी लॉक किया। सो ये लॉक तब तक नहीं खोलने का जब तक इसका चेन अपन डाल नहीं दे और प्लस उसका इंजन पुल्ली टाइट नहीं कर दे, तब तक ये लॉक निकालना ही नहीं है। नेक्स्ट स्टेप रहेगा, हमें इसका ये पैकिंग आता है, ये लगाना होता है इस पर। आप देख सकते हैं पैकिंग के भी टॉप लिखा हुआ है, मतलब ये पोर्शन ऊपर की तरफ रहेगा। और ध्यान देना जब कैम बिठाते समय ये जितने भी इसके रॉकर्स है परफेक्टली उसके स्लॉट में बैठेगी नहीं, सब चेक करना है। ये कैम बैठने का हम बोल्ट टाइट करेंगे ना, अगर प्रॉब्लम रहेगा तो कैम फिर घूमने में प्रॉब्लम देगा, तो इसके लिए पहले चेक करना है उसे। आप देख सकते हैं इसका टैपेट कवर का सब बोल्ट मैंने टाइट कर दिया है। ये देखो, ये जो 10 mm के बोल्ट है और ये 13 mm के 2 स्टड है। सो आप देख सकते हैं इसका मैं कैम का पुल्ली निकाल दिया है, क्योंकि जब हम हेड गैस्केट रिप्लेस करते हैं तो सेम टाइम में इसका जो टाइमिंग चेन का जो पूरा किट होता है, किट रिप्लेस करना होता है। सो आप देख सकते हैं मैंने ये सब किट लेके आ गया है। ये इसका चेन का गाइड है, ये भी इसका चेन का गाइड है। 2 गाइड आते हैं ना, एक मूवेबल आता है, एक फिक्स आता है। सो आप देख सकते हैं ये इसका क्रैंक शाफ्ट का ये स्पॉकेट है, ये इसका कैम शाफ्ट का स्पॉकेट है, ये इसका टाइमिंग चेन है, ये इसका टाइमिंग का ऑयल सील है और ये इसका टाइमिंग टेंशनर है। सो ये सब चीज़ है जो रिक्वायर्ड रहता है जब हम टाइमिंग चेन हेड गैस्केट चेंज करते हो। ये सब रिक्वायर्ड चीज़ें जो डालना पड़ता है। तो बताने वाला ये कैसा इंस्टॉलेशन करना है अपने को। देख सकते हैं इसका कैम शाफ्ट का स्पॉकेट है। सो आप देख सकते हैं इस पर अल्फ़ाबेट पंच हुए, जो अल्फ़ाबेट पंच हुए वो ऑलवेज फ्रंट के तरफ रहेगा, मीन्स ऐसा लगेगा। ये देखो ऐसा लगेगा। फिर इसका 18 mm का बोल्ट है, इससे मुझे इसको फिक्स कर देना है। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे से टाइट कर दिया है। सो टाइट करते समय ध्यान देना है अपने को, ये आपको बताया था मैंने, टाइमिंग तो लॉक करके ही रखना है। जब तक चेन चढ़ा के हो ना जाए तब तक लॉक करना है। सो जब लॉक हो गया तो कैम लॉक हो गया, तो इस हिसाब से ये जो अपन पुल्ली है जिसका स्पॉकेट है, स्पॉकेट इजीली टाइट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो अल्फ़ाबेट पंच हुआ इसमें, ये ऑलवेज फ्रंट के तरफ रहेगा, मीन्स ऐसा लगेगा। नेक्स्ट स्टेप रहेगा इसका मुझे चेन डालना। सो आपको बताया मैंने दोनों स्पॉकेट लगा दिया हूँ मैं, कैम शाफ्ट का स्पॉकेट और ये क्रैंक शाफ्ट का स्पॉकेट। सो अभी ये चेन लगाना मुझे। आप देख सकते हैं इधर एक कलर कोड दिया हुआ है। सो ये पोर्शन हमेशा फ्रंट के तरफ रहेगा, विच मीन ये जो है ऐसा रहेगा। आप देख सकते हैं चेन बिठा दिया हो। चेन बिठाने का जो फिक्स गाइड होता है वो बिठा दिया हूँ मैं। और फिक्स गाइड बिठाने के बाद ये होता है, ये गाइड बिठाना होता है, मीन्स एडजस्टेबल है। और इस पर ही जो टेंशनर आके कितना चेन टाइट चाहिए उस हिसाब से एडजस्ट करता है। सो मेरा नेक्स्ट स्टेप रहेगा इसका जो इसका ये गाइड है, मीन्स एडजस्टेबल गाइड है, वो बिठाने के लिए। इसमें 6 mm का बोल्ट दिया हुआ है, तो 6 mm के बोल्ट से मेरे को इसको टाइट करना है। तो मैंने ये एडजस्टेबल गाइड भी लगा दिया हो, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक टेंशनर आएगा, जो इसका टेंशनर है, ये टेंशनर लगा दूंगा। उसका टेंशनर को पुल करूंगा तो जितना चेन चाहिए एडजस्ट, वो एडजस्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये इसका टेंशनर है, ये दिया इसके लिए जाता है क्योंकि चेन जैसा चलते जाएगा ऑटोमेटिकली इसका चेन का टेंशन को कम होने नहीं देगा। मीन जितना चेन लूज होगा उस हिसाब से चेन को टाइट करता रहेगा, मतलब ऑटो टेंशनर है। टाइट लूज स्पीड के हिसाब से एडजस्ट होगा। ये देखो, सो ये यहाँ पे लगाऊंगा मैं। आप देख सकते हैं मैंने टाइमिंग चेन इंस्टॉल कर दिया है, सब कर दिया है। सो टेंशनर भी है, टेंशनर भी लगा दिया है।
तो आप देख सकते हैं टेंशनर की इधर नॉब है, ये जस्ट मुझे बाहर पुल करना होगा। सो ये हिसाब से क्या चेन का जितना सेटिंग है सेटिंग होते जाएगा। हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा इसका जो टाइमिंग कवर है, मीन्स जिसका ऑयल पंप है, ऑयल पंप और टाइमिंग कवर एक ही में इसका, तो वो मेरे को लगा देना। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पूरा टाइमिंग चेन का किट इंस्टॉल कर दिया मैं। तो एक चीज़ ध्यान देना है, जब तक ये पूरा प्रोसीजर नहीं हो जाए इसका जो है कैम लॉक किया हुआ है टूल वो निकालना नहीं है, और जो मैंने नीचे से फ्लाईव्हील लॉक किया है क्रैंक के टाइमिंग के लिए वो भी निकालना नहीं है जब तक पूरा प्रोसीजर कंप्लीट ना हो जाए। आप देख सकते हैं, आपको मालूम ही होगा ये पोर्शन में जो इसका इंजेक्टर्स लगते हैं फ्यूल इंजेक्टर्स, तो ये भी रिमूव करना होता है। तो आप देख सकते हैं ये जो पोर्ट है पोर्ट सब क्लीन करके लेना होता है, क्योंकि इसमें फ्यूल इंजेक्टर बैठता है, अगर इसमें थोड़ा भी डस्ट विस्ट रहेगा तो चांसेस है ब्लैक स्मोक करने का। तो इसके लिए ये सब पोर्शन है, पोर्शन सब क्लीन करके लेना है। और उसका जो इंजेक्टर है इंजेक्टर मुझे बिठा देना है उसमें। आप देख सकते हैं इसमें एक सील लगा हुआ है, तो ध्यान देने का सील में हल्का सा ऑयल लगा देने का, सो दैट जो इंजेक्टर है इजीली चले जाओ, ये जो सील है सील को कोई डैमेज ना करे। आप देख सकते हैं इसका फ्यूल इंजेक्टर से इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्टर्स, सो मुझे अभी इसको फिक्स करना है, मीन्स इसका जो बोर्ड दिया हुआ है बोर्ड में डालना है। सो आपको पहला बता दूं इसके यहाँ पे कॉपर के वाइसर्स लगे आप देख सकते हैं। सो अगर ये वाइसर का सीट ख़राब रहेगा या फिर कुछ डैमेज रहेगा तो उसको रिप्लेस करना सही रहेगा, क्योंकि ये सीट प्रॉब्लम देगा तो वाइट या फिर ब्लैक स्मोक करता है और नॉकिंग करने का भी नॉइज़ ज़्यादा आता है। सो मेरे इसमें हर इंजेक्टर्स में ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, इसके लिए जो है वही लगा रहा हूँ मैं। ये देखो ये वाइसर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसमें। आप देख सकते हैं ये दोनों इंजेक्टर से साथ में ही बैठेंगे, इसके लिए इसके बीच में ये क्लैम्प दिया हुआ है, ये पहला दूसरा का मीन्स ऐसा, ये ऐसा दोनों साथ में ही बैठेगा इसके अंदर। सो मुझे इसके पहले जो इसमें ऑयल लगा के लेना होगा, मतलब ये सब पोर्शन में थोड़ा ऑयल लगाएगा जो इजीली बैठ जाए अंदर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ऐसे इजीली इंजेक्टर्स बैठ जाते हैं, और यहाँ पे स्टड दिया हुआ है और स्टड में एक वाइसर लगेगा, इसके ऊपर 10 mm का नट लग जाएगा। सो ये प्रॉपरली इंजेक्टर्स भी अपने अपने जगह पे आ गए। तो फ्रेंड्स इसमें कोडिंग होते हैं इंजेक्टर में, सो मैंने कोड के अकॉर्डिंगली इसको प्रॉपरली लगा दिया। आप देख सकते हैं ये ऐसा टेपर वाइसर दिया हुआ है। सो ये पहला वाइसर ऐसा बैठेगा, उसके ऊपर ये ऐसा प्लेन वाइसर दिया हुआ है, सो ये बिठाना है। उसके बाद ये 10 mm का नट दिया हुआ है, सो इसको बिठा देना है। इसके लिए भी सेम प्रोसीजर यूज़ करना है। आप देख सकते हैं मैंने टाइमिंग कवर लगा दिया। सो टाइमिंग कवर लगाने के पहले मैंने एक ही बोर्ड लगाया इस पर, और इसमें एक मेन चीज़ क्या ध्यान देना होता है, जो इसका डैम्पर है ये देखो, ये डैम्पर भी मैं पहले लगा दिया, क्योंकि अगर हम पहले इसका बोल्ट सब टाइट करेंगे, 21 बोल्ट रहता है इसमें, अगर ये टाइट कर देंगे तो इसका सेंटर आएगा नहीं। तो पहले इसको डाल के ले लेने का, क्योंकि अगर इसका सेंटर नहीं आया तो ज़बरदस्ती बिठाया तो सील क्रैक हो जाता है। सो पहले मैं बिठा दिया, उसके बाद इसके जितने भी बोल्ट है वो बोल्ट फिर टाइट कर दूंगा। सो क्या इसका सेंटर परफेक्ट रहेगा। आप देख सकते हैं ये इसका ऑयल कूलर है, ऑयल कूलर प्लस इसका ऑयल फिल्टर भी इस पर बैठता है। आपको मालूम ही होगा इसमें से ऑयल जाता है। सो आप देख सकते हैं यहाँ से ऑयल इंजन में आता है। आप देख सकते हैं एक वॉल मैकेनिज्म दिया है, इसमें प्लंजर टाइप दिया है देखो। तो ये क्या काम करता है, जब ज़्यादा प्रेशर हो जाता है ना ऑयल में, तो ये प्रेशर को रिलीफ करने का काम करता है। इसको ऑयल प्रेशर रिलीफ वॉल्व भी बोलते हैं। तो कभी ये काम करना बंद हो जाता है तभी चांस है कि क्लस्टर पे ऑयल का लाइट दिखाता है, तो यही काम आता है ये इसमें। तो आपको मालूम है कि ऑयल कूलर मतलब क्या होता है, ऑयल को ठंडा करने के लिए काम आता है।
सो ऑयल को यहाँ पे ये कूलेंट है, कूलेंट सप्लाई होता है, मीन्स ऑयल को ठंडा करने के लिए बैकअप के लिए कूलेंट दिया हुआ रहता है, मतलब ऑयल का टेम्परेचर मेंटेन करता है। क्यों करता है? क्योंकि वो क्रैंक केस के अंदर जाता है ना, क्रैंक में जो पिस्टन रहते हैं, क्रैंक शाफ्ट रहते हैं, उसको ऑयल मतलब ऑयल का डिग्री को ज़्यादा ऊपर जाने नहीं देता है, इसके लिए इसमें कूलेंट दिया हुआ है। सो ये अभी मैं फिक्स करने वाला हूँ इसको। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं रेडिएटर के बॉटम से ये पाइप गया हुआ ऑयल कूलर में, और सेम टाइम में ये भी देखो कि इसका वाटर पंप दिया हुआ है। तो क्या आपको मालूम नहीं होगा, जब बॉटम से पानी फिर से ऑयल कूलर में जाता है तो पानी ठंडा रहता है, विच मीन फैन एक्टिवेट होता है उस टाइम, और एक्टिवेट होने का जो ठंडा पानी बॉटम से होते हुए इसमें जाता है ऑयल कूलर में। और सेम टाइम में तो ये वाटर पंप तो दिया हुआ है, वाटर पंप ठंडा जो पानी है उसको पूरा जगह हाई प्रेशर से सप्लाई करता है, मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यूज़ करता है। उससे क्या है, इसका टेम्परेचर है, ऑयल का टेम्परेचर मेंटेन रहता है। तो आप देख सकते हैं ये ऐसा सिस्टम दिया हुआ है इसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, मतलब ऑयल का टेम्परेचर। और आप देख सकते हैं एक पाइप इसका टर्बो चार्जर में भी गया हुआ है, देखो। सो जो ऑयल है टर्बो चार्जर ऑयल कूलर से लेता है ऑयल, क्योंकि ऑयल टर्बो चार्जर में भी ऑयल घूमता है काय को, उसका टेम्परेचर मेंटेन रहने के लिए। आप देख सकते हैं इसका मेन पुल्ली का बोल्ट है, इसका स्पेशल टूल लगता है, आप देख सकते हैं E18 बोल के इसका सॉकेट का सेट आता है, इसमें का ये स्पेशल टूल लगता है। इसमें इसका क्रैंक भी लॉक कर दिया और कैम भी लॉक किया, और कार को जो 4th गियर पे डाला ताकि इसका गियर भी एकदम लॉक हो जाए और ये परफेक्टली टाइट हो जाए। और ये क्या है, जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाओगे तो लूज होएगा, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो टाइट होगा। तो मुझे इसको टाइट करने के लिए एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। मैंने क्रैंक पुल्ली का मेन बोल्ट टाइट कर दिया है। अब ये कैप का ये बोल्ट खोल के इसका जो कैम का बोल्ट है वो टाइट करने का, कैम पुल्ली का बोल्ट। ये वो अंदर 18 mm का सॉकेट लगा के इसको मेरे को टाइट करना है। ध्यान देना है कि क्रैंक और कैम ऑलवेज लॉक होना चाहिए। आप देख सकते हैं इधर टाइमिंग टूल मैंने लगाया था और निकाल दिया हो, ये साइड पे भी लगाया था, ये साइड पे भी लगाया था, क्योंकि 2-3 बार मैंने क्रॉस चेक कर दिया, टाइमिंग परफेक्ट है मेरा। अगर क्रॉस चेक करना है तो अपने को ध्यान देना होता है कि क्रैंक का पुल्ली और कैम का पुल्ली फुल टाइट होना चाहिए, उसके बाद ही इंजन क्लॉकवाइज डायरेक्शन घुमा के टाइमिंग फिर से क्रॉस चेक करना होता है। तो मैंने कर दिया। ये जिसका 8 mm का स्क्रूज है ये मैं यहाँ पे लगा दूंगा। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पूरा फिटिंग सब प्रॉपरली लगा दिया हूँ मैं, और गाड़ी को स्टार्ट कर दिया हूँ। तो अभी स्टार्ट करके मैं बताना वाला हूँ, क्योंकि आपको मालूम ही होगा इंजेक्टर से लॉन्ग शट लेके स्टार्ट होते हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम स्टार्ट होना रहता है तो, क्योंकि हम लोग कॉमन रेल सब खुला हुआ रहता है ना, तो इसके लिए। तो मैं स्टार्ट करके बता दो, स्टार्ट है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एकदम स्टार्टिंग भी परफेक्ट है, जर्किंग आइडलिंग कुछ भी इसमें रफ भी, आइडलिंग भी रफ नहीं है, जर्किंग भी कुछ नहीं है। तो मुझे अभी एटलीस्ट 30-40 किलोमीटर का एक ट्रायल मारना होगा। सो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता, मैं गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दिया और एंड 100 किलोमीटर के ऊपर ट्रायल मार चुका हूँ मैं। सो आप देख सकते हो कुछ भी DTC इसमें आया नहीं है, मीन्स सब इसका सिस्टम एकदम परफेक्ट है, कोई भी माल फंक्शन का लाइट है नहीं इसमें। सो जो फिटिंग्स था वो सब प्रॉपरली हो गया, जो कूलेंट लेवल ऑयल लेवल भी एकदम परफेक्ट है।